क्या आप भी यह सोचते हैं कि हिकअप मीन्स हिचकी किसी के याद आने से आती है? तो हम जानेंगे कि हिचकी क्यों आती है। हमारे पेट में उपस्थित डायफ्राम के पिग्वियल होने के कारण होता है। ग्लोटिस मसल्स, लंग्स एंड डायफ्राम एक तालमेल में काम करते हैं, जिससे हम जब कभी कभी ज़्यादा खाना खा ले या जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं या ज़्यादा कार्बोनिक ड्रिंक्स का यूज़ करते हैं तो हमारा स्टमक फूल जाता है, जिससे डायफ्राम सही तरीके से फंक्शन नहीं कर पाता। और डायफ्राम के सही फंक्शन ना करने के कारण ही जो एपिग्लोटिस मसल्स होती है वो जल्दी जल्दी खुलती और बंद होती है, जिससे सही तरीके से ऑक्सीजन इनहेल नहीं हो पाती और साउंड प्रोड्यूस होती है। जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे ही हम हिकअप यानी हिचकी कहते हैं। यही कारण है हिचकी आने का।